अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हो तो ये वीडियो को पूरा देख लेना, क्योंकि आपका पैसा टाइम दोनों बचने वाला है। तो जब मैं पहले वीडियो एडिट करता था तो अलग अलग साउंड इफेक्ट्स के लिए अलग अलग वेबसाइट पर जाकर उनको पैसे देके साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड करता था, या फिर यूट्यूब पर जाकर अपने घंटों टाइम वेस्ट करता था, तब भी जाकर मुझे अच्छे साउंड इफेक्ट्स नहीं मिलते थे। लेकिन अब बिल्कुल फ्री में एआई टूल को यूज करके मैं अपने पसंद का साउंड इफेक्ट बनवा सकता हूँ। जैसे एक पत्थर पानी में गिरा है, एक हॉर्स सूखी घास पर चल रहा है, खाली कमरे में गेट खुलने की आवाज। ये तो मैंने कुछ ही एग्जांपल दिए हैं, लेकिन आप इस एआई टूल से अपनी मर्जी से कोई भी ऐसे इफेक्ट्स बनवा सकते हो। अब आपको इस फ्री एआई टूल की लिंक चाहिए होगी, तो उसके लिए आपको हमें फॉलो करके ब्रॉडकास्ट चैनल पर चले जाना है, वहां आपको लिंक मिल जाएगी।